बोलू ये है आपका राखी का गिफ्ट। सही में मिलके दे रहे हो? ये अशर की न्यू कार। अरे ये फोकस। बहुत ज्यादा बुरा है यार। क्यों? ये मैं वैसे पी लेती हूँ, ये गलत बात है। मुझे तो तूने कैसे ये पिएगा? हाई होप्स दे दी थी। नहीं ये तेरे लिए नहीं है, ये अशर के लिए पता है, स्पेशल कार। वो अशर तो फोकस पीते ही खुश हो गया, कह रहे अशर नोनू के हल्दी आउटफिट लेके आएगा पहन के। ये तो बहुत नीचे है यार। यार अशर को राइड करा दे अब्बू, वो खुश हो जाएगा। यार मैं एक बात सोच रही थी, क्योंकि मैंने तुम्हें अधिकार दिया है मेरे